भाई भयंकर मेरे को तुम मिर्च खाते ही हिचकी आने लगती है। अब मेरी हिचकी नहीं रुकेगी क्योंकि जब मैं मिर्च खाता हूँ मेरे को हिचकी आने लगती है। इतना कुछ ज्यादा नहीं है, बर्निंग सेंसेशन से फील हो रही है बस। जलन हो रही है अंदर गले में। पूरा तो खा लो, आपने तो खाया।